इसी जगह वेट करता था मैं। अब वो है वो प्राइवेट, अब उन्हें दिख रहा है कि बहुत प्राइवेट वाले को बड़े दाम में नौकरी करना और सुबह उठ के गाड़ियों को भारी उठाना। मैंने तो ये कहा लड़ने निकले बोलने पे लाए मेरी गाड़ी आए बेटे और जल्दी बाद में काटने निकले गाड़ी से बेटे घर पे आकर अब वो जरा आम बाजू में आए ना क्या लाभ है, इधर आना क्या लाभ है, काम करने से क्या लाभ है, हर चीज का पता चलता है।
एक साइड के रखी हुई बकीर है जो पूरे काम को मैनेज करता है जानते तो तभी ये दाना अगर वो एक साइड है जिसने इसका लहू किया हुआ है ऐसे रेटों में इतने काम करवा रहा है जो मार्केट में ना समझते 5 साल का पड़ा गया उसका पीस इतना भारी है हो गया ना थोड़ी डेनम कार्टन दोनों चलाता है और लाल कभी राजी कोई लेबर ऐसी बाहर के आती है कभी राजी सिविल काम करते थे ना वो लोग लाके के थाने करते वो भेड़िया वो तो जा रहे ना उसके बाद कारीगर के बेटे सारे लाके के बेटे और दूसरा हर चीज बैठे उसका वो उसकी सेल बना रहे लोग वापस
सारा लगता है जून में ही मारूंगा। तुम्हारे भाई ने इसको ये दिया, चिकन डिनर मार दिया, चिकन डिनर मार दिया भाई, मार दिया।